सामने आप देख रहे हैं दैट इज़ वन इज़ द ई टावर एंड द अदर वन अपोजिट इज़ एस टावर। एस टावर का जो एसी इंस्टॉल आप देख रहे हैं जो बैल्कनीज़ में है, इसका पोजीशन सबसे पहले होने वाला है। एसी इंस्टॉल हो चुका है। जो मेरे सामने आप बिल्कुल देख रहे हैं दैट इज़ अ मिनी सॉकर फील्ड एंड अ मिनी बास्केटबॉल एरिया एज वेल। तो अमेजिंग स्पोर्ट्स जोन, बहुत सारी स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ हैं यहाँ पे, राइट फ्रॉम soccer field, basketball zone, tennis court is there, many cricket pitches there. So lots of sports activity outdoor is available at Ambience Creation, as well as indoor facilities, right from tennis table, squash court, badminton court is available in the clubhouse itself.